إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج قال تعالى وعبد ربك حتى يأتيك اليقين محترم بزرگو دوستو اور بردانشین خواتین اسلام تمام قسم کی تعریف و توصیف بڑائی و کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک لائق و زیبا ہے جو ہمارا خالق مالک اور رازق ہے بعدہ لاکھوں کروڑ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے اصحاب پر حضرات ہر انسان کو خصوصاً ہر مسلمان کو فردن فردن اپنی نجات کی فکر کرنی چاہیے اس لیے کہ کل روز قیامت اللہ رب العالمین کے یہاں ہر انسان اپنے اعتبار سے جواب دیا ہوگا اسے اکیلا ہی جواب دینا ہوگا اس کے دوست و احباب اس کے رشتہ دار اس کے گلی کوچے کے لوگ اس کا مال اس کا حسب و نصب کچھ کام نہیں آئے گا وہ اللہ رب العالمین کے سامنے اکیلا کھڑا ہوگا قرآن مجید میں کئی مقامات پر اللہ رب العالمین نے اس کا نقشہ کھینچا سورہ معارج میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا يُسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا يُبَصَّرُونَهُمْ يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ بِبَنِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَأَخِيهِ وَفَصِيلَتِهِ الَّتِي تُؤْوِي وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِي کل روز قیامت ایک دوست اپنے دوست کو بھول جائے گا جبکہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے اور ایک آدمی اپنے بھائی کو اپنی اولاد کو اپنے بیوی کو یہاں تک کہ اپنے پورے خاندان کو فدیے میں دے دے گا وہ اللہ رب العالمین سے کہے گا اے اللہ رب العالمین تو ان سب کو رکھ لے بس مجھے چھوڑ دے سورہ عبس میں رب العالمین نے فرمایا یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی کہ اس دن ایک بھائی اپنے بھائی سے بھاگ رہا ہوگا ایک آدمی اپنے بھائی سے بھاگ رہا ہوگا اپنے ماں باپ سے بھاگ رہا ہوگا کیوں اس سے لوگ نیکیاں نہ مانگ لیں اپنے اولاد سے اور اپنی بیوی سے بھاگ رہا ہوگا آگے رب العالمین نے فرمایا لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي اس دن کا یہ عالم ہوگا کہ ہر شخص صرف اپنی ہی پڑی ہوگی اس دن ہر شخص صرف اپنی ہی پڑی ہوگی کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ ہو جائے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث سے فرمایا کہ کل محشر کے میدان میں سب لوگ ننگے بدن ننگے پیر اور بغیر ختنہ کیے ہوئے کھڑے ہوں گے تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا اللہ کے رسول کیا کوئی اسی کو نہیں دیکھے گا
तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत तिलावत फरमाई, लिकुल इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग्नी। उस दिन नफ्सा नफ्सी का ऐसा आलम होगा, हर शख्स को अपनी ऐसी फिक्र होगी, किसी की हिम्मत इतनी नहीं होगी कि वहाँ क्या चल रहा है, किसी अपनी नसरों को उठाकर किसी दूसरे की तरफ देख ले। हजरात अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो सारी उम्मत के रहबर और रहनुमा थे, जिनकी सारी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनूदी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत और उसी खुशनूदी को हासिल करने में गुजर गई, लेकिन कल रोज़ क़यामत आम लोग तो दूर की बात, अंबिया किराम परेशान होंगे। सही बुखारी की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लोग कल क़यामत के दिन आदम अलैहिस्सलाम के पास, नूह अलैहिस्सलाम के पास, इसी तरह जो उलअज़्म पैगंबर हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, इन लोगों के पास जाएंगे और कहेंगे कि आप हमारी सिफारिश की दरख्वास्त कर दें। उन सब नबियों का एक ही जवाब होगा, वो क्या कहेंगे, इन रब्बी क़द ग़ज़िबा अल्यौम ग़ज़बन लम यग़ज़ब मिथ्ल क़ब्लहु मिथ्लहु। यानी आज अल्लाह रब्बुल आलमीन इस कदर गज़बनाक है, इस कदर गुस्से में है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इससे पहले कभी इतने गज़बनाक नहीं था और ना ही अल्लाह रब्बुल आलमीन आए कभी इतने गुस्से में होगा। हजरात कभी इतने गुस्से में होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान के हक में मौत लिख रखी है। रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। कुल्लु मन अलैहा फान, सुजमा ने फरमाया, कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फइन्नहु मुलाकीकुम, जो लोग मौत से भाग रहे हैं वो याद रखें उनको मौत आकर ही रहेगी, मौत आकर ही रहेगी। और सब इस बात को तस्लीम भी करते हैं, अमीर गैर मुस्लिम भी इस बात को मानते हैं, अमीर अमीर गरीब सब इस बात को मानते हैं, जालिम और जाबिर हुक्मरान भी इस बात को मानते हैं। लेकिन इसे मुसलमानों के लिए एक इम्तियाज़ की बात यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों के लिए आखिरत का दिन रखा है, हिसाब व किताब का दिन रखा है और जन्नत व जहन्नम रखा है। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर शख्स के हक, हर इंसान के हक मौत लिख रखी है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके वक्त को अपने बंदों से मख्फी रखा है, किसी को यह नहीं मालूम कि इसकी मौत कब आएगी। सूरह लुक़मान में रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा, किसी शख्स को यह नहीं मालूम कि वो किस ज़मीन में मरेगा। जब हमें नहीं मालूम कि हमारी मौत कहाँ वाक़ होगी, अपने घर में होगी या घर के बाहर होगी, अपने शहर में होगी या दियार गैर में किसी दूसरे शहर में होगी, जवानी की उम्र में मेरी मौत होगी या बुढ़ापे की उम्र में मौत होगी, मेरी ख्वाहिशात के मुकम्मल होने से पहले मेरी मौत होगी या मेरी ख्वाहिशात मुकम्मल होने के बाद मेरी मौत होगी, ऐसे में हमें चाहिए कि हम हुस्न खातिमा की फ़िक्र करें। मेरे भाई, हुस्न खातिमा यानी अच्छे मौत की हमें फ़िक्र होनी चाहिए। एक मुसलमान को यह फ़िक्र होनी चाहिए कि उसे हुस्न खातिमा नसीब हो, उसे अच्छी मौत नसीब हो। आज के इस मुख्तसर से खुतबे में हुस्न खातिमा के ताल्लुक से कुछ बातें होंगी, अल्लाह ताला हम तमाम को इस पर अमल की तौफीक दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आल इमरान में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। खुतबे हाजा में जो आयत पढ़े जाने वाली आयत, रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो, हक़्क़ तुक़ातिह जिस तरह उससे डरने का हक है, वला आगे फरमाया वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून, और तुम इस हालत में मरो और इस हाल में तुम्हारा इंतकाल हो, इस हाल में तुम दुनिया से जाके तुम मुसलमान हो, तुम्हारे अंदर फरमाबरदारी का जज्बा हो, अल्लाह की शरीयत से राजी हो, अल्लाह की शरीयत से राजी हो। अल्लाह ना करे कि गफलत की हालत में हमारी मौत आ जाए, ना फरमानी की हालत में हमारी मौत आ जाए। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून, तुम इस हाल में मरो कि तुम मुसलमान हो, अल्लाह की शरीयत से राजी हो, दीन पर कायम व दायम। इब्राहिम कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस तरह याकूब अलैहिस्सलाम की वसीयत को नकल किया है। दोनों ने अपने बेटे को वसीयत की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब या बनी इन्नल्लाहा अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस तरह याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को नसीहत की, देखो इन्नल्लाहा अस्तफा, मेरे बेटों इन्नल्लाहा अस्तफा लकुमुद्दीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए इस दीन को चुन लिया है, इस दीन को तुम्हारे लिए पसंद कर लिया है। किस दीन को,
दीन इस्लाम को, इन दीन इंदल्लाह इस्लाम, इस दीन को तुम्हारे लिए पसंद कर लिया है। और आए क्या फरमाया, फला तमूतुन इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। अब जानते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटे इसहाक और इस्माइल और इसहाक दोनों नबी हैं, और याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ और उनके भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम जो खुद नबी हैं, तब भी अपने बेटों को क्या वसीयत कर रहे हैं, फला तमूतुन इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। अल्लाह ने तुम्हारे लिए जिंग चुन लिया है, लेकिन याद रखो जब तुम्हारा जब तुम्हारी मौत आए, जब जब तुम इस दुनिया से जाओ, तो तुम्हारी तुम्हारी जब मौत आए तो ईमान की हालत में आए, मुसलमान की हालत में आए। हज़रत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में बहुत सारे अंबिया इकराम के किस्से को नकल किया है, अंबिया इकराम के किस्से को बयान किया है किसी मुख्तसर के तौर पर किसी नबी का तफसील के साथ। उसी में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को पूरी तरतीब के साथ, पूरी तफसील के साथ बयान किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा बड़ा मशहूर वाक़ बड़ा मशहूर किस्सा हम सब ने बारहा सुना। यूसुफ अलैहिस्सलाम थे तो एक नबी के बेटे, लेकिन उनके भाइयों में हासिदाना मिजाज, उनकी सलाहियतों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो उनको नवाजा था उससे, उसके नतीजे उनके भाइयों ने उन्हें सूखे कुएं में डाल दिया। मैं पूरा मेरा मकसद उनका पूरा वाक़या सुनाना नहीं है, सिर्फ सरी तौर पर याद दिलाना चाह रहा हूँ, जिसके नतीजे जब वहाँ से काफिला गुजरा तो उन काफिले वालों ने उठाया और उन्हें मिस्र के बाजार में बेच दिया। अजीज़ मिस्र ने उन्हें बड़ी बहुत बड़ी रकम में ख़रीदा उन्हें। फिर उसी तरह उनका बचपना और उनकी जवानी सब वहीं गुजरी। वो जवान हुए, उनके साथ हादसात पेश आए, अजीज़ मिस्र की बीवी ने उन पर इल्ज़ाम झूठा इल्ज़ाम लगाया, जिसके नतीजे उन्हें कैद खाने जाना पड़ा, हम सब जानते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबूवत के साथ साथ यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब की ताबीर का भी इल्म दे रखा था, ख्वाब का भी ताबीर का इल्म दिया था उन्हें, जिसकी जो आप जो उनके कैद खाने से बाहर निकलने का सबब और ज़रिया बना। जब वो कैद खाने से बाहर निकले तो जो मिस्र का जो बादशाह था अजीज़ मिस्र ने उनकी सलाहियत और उनकी अमानतदारी ईमानदारी को देखते हुए उन्हें वज़ीर ख़जाना बनाया। और वाक़ मशहूर हम सब जानते हैं। फिर इसी तरह फिर बादशाह ने ख्वाब देखा, फिर कहत मुल्क में कहत पढ़ा, कहत साली का याम आए, तो फिर जब सब अनाज के लिए लोग आए तो उनके भाई भी उसमें आए, यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई भी आए। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनके अपने भाइयों को पहचान लिया। फिर दूसरी बार जब उनके आए तो उनके छोटे भाई बिन्यामीन भी आए। इस तरह तफसील वाक़ बड़ा बहुत बड़ा वाक़ है, हम सब जानते हैं इनके किस्सा। तो फिर बोलने का मकसद क्या है, आखिरी में देखिए, जब सब यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने था, इनके वालिदैन जब आ गए, सब आ गए, इनके भाइयों का हासिदाना मिजाज ख़त्म हो चुका है, भाइयों में उल्फत और मोहब्बत दोबारा वापस आ गई है, इनकी ज़िंदगी में इनको पूरी दौलत मिल चुकी है, वालिदैन की नज़रों के सामने हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी इस दुआ को नकल की। आखिर में जो इन्होंने दुआ मांगी, रब्बी क़द आतैतनी मिनल मुल्क وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما الله أكبر رب العالمين نے فرمایا رب قد آتيتني من الملك يوسف علیہ السلام دعا کر رہے ہیں اللہ رب العالمین تو نے مجھے بادشاہت عطا کی وعلمتني من تأويل الأحاديث تو نے مجھے خواب کی تعبیر کا علم دیا فاطر السماوات والأرض تو آسمان و زمینوں کا مالک تو ہی ہے پروردگار انت ولی فی الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت میں میرا ولی میرا کارساز تو ہی ہے آگے دیکھ کیا فرما رہے ہیں توفنی مسلما تو نے مجھے سب چیزیں عطا کر دی ہیں دنیا بادشاہت عطا کر دی نبوت دی خواب کی تعبیر کا علم دیا مجھے میرا ولی میرا کارساز تو ہی ہے آخرت آخر میں کیا بول رہے ہیں توفنی مسلما اللہ رب العالمین اگر تو مجھے موت دے تو اسلام کی حرد مجھے موت دے اللہ حسن خاتمہ کی ایسی فکر ہونی چاہیے میرے بھائی یوسف علیہ السلام آخر میں بول رہے ہیں اللہ تو مجھے جب موت دے تو اسلام کی حالت میں مجھے موت دے حسن خاتمہ کی انہیں اتنی فکر تھی اسی طرح ہم دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو جنازے کی جو دعا سکھلائی اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان اللہ رب العالمین جب تک تو ہمیں زندہ رکھ تو اسلام پر زندہ رکھ اور جب ہمارا خاتمہ ہو جب ہماری وفات ہو تو اسلام پر ہماری وفات ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دعا پڑھا کرتے تھے یا مثبت القلوب ثبت قلبی علی دین اے دلوں کو ثابت قدم رکھنے والے تو میرے دل کو بھی ایمان پر ثابت قدم رکھ دے
मेरे दिल को ईमान पर साबित कदम रख दे। हज़रत आयशा ने पूछा, अल्लाह के रसूल आपको किस चीज का अंदेशा है, आपको किस चीज का अंदेशा है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ए आयशा मैं कैसे मुतमईन हो जाऊं? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो बंदों के जो दिल हैं रहमान के दोनों अंगुलियों के दरमियान हैं। युकल्लिबुहुल्लाहु कैफ यशा, अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस तरह चाहे पलट दे, जिस तरह चाहे पलट दे। सरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी मशहूर मारूफ सहाबी काब बिन मालिक साहबा, वो उसने खातिमा की इतनी फिक्र थी। एक वाक़े से बताता चलूँ मैं, काब बिन मालिक इनके बारे में, आप जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में थे, मदीने का सबसे आखिरी गजवा, सबसे गजवे तबूक, दिल को दहला देने वाला गजवा, कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साअतुल उसरा कहा, यानी तंगी का वक्त, तंगी की घड़ी, सख्त गर्मी का मौसम, सख्त गर्मी का मौसम और जंग के लिए निकलना है, फसलें तैयार हैं लेकिन सहाबा जंग के लिए निकल रहे हैं, और सख्त गर्मी का मौसम, सफ़र के लिए सवारी की कमी है, सफ़र के सवारी की कमी है, वसायल की कमी है। इसी जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से बहुत सारा माल इकट्ठा किया, उसी में उस्मान बिन अफ्फान रज़ी अल्लाह अन्हु, खासकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो अपना पूरा घर लाकर आप वसल्लम की खिदमत में डाल दिया, वो इसी गजवे का वाक़िया है। मुनाफिकीन जो पीछे रहने वालों में रह गए थे, झूठे उज़्र और झूठे बहाने बनाकर मुनाफिकीन पीछे रह गए थे, लेकिन उसमें तीन मुखलिस सहाबा भी थे, काब बिन मालिक, हिलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रबी, मुखलिस सहाबा थे। बाद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाकायदा सूरह तौबा में इनके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाकायदा आयत नाजिल की है कि ये लोग सच्चे हैं। इन लोगों से चूक हो गई थी, गलती हो गई थी, इन लोगों से तसाहुल का शिकार हो गए थे, ये लोग जंग के लिए नहीं जा पाए थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंग तो नहीं हुई, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुफार के दिलों में रौब डाल के मुसलमानों को फतह नसीब करा दी। जब जंग से वापस आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा बहुत सारे लोग यहीं पर हैं, मुनाफिकीन ने झूठे बहाने झूठे उज्र बनाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाहिर पर उनका फैसला किया। लेकिन ये तीन मुखलिस सहाबा मुखलिस थे, सच्चे थे, इन्होंने झूठ बोलकर अपनी आखिरत को बर्बाद करना नहीं चाहा, झूठ बोलकर अपनी आखिरत को बर्बाद नहीं करना चाहा, बल्कि सच बोलकर अमान हासिल करना चाहा। और जब आप सल्लम आए, उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल हमसे गलती हो गई है, हमसे चूक हो गई है, हम जंग के लिए नहीं आ पाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके फैसले को अल्लाह रब्बुल आलमीन के हवाले कर दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सुपुर्द कर दिया, और तमाम सहाबा को यह हुक्म दे दिया कि कोई भी इनसे कलाम बातचीत नहीं करेगा, कोई इनसे सलाम कलाम नहीं करेगा, कोई ताल्लुकात नहीं कर, बायकाट कर दिया इनका। काब बिन मालिक कहते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु कि हम लोग बाहर निकलते, कोई हमसे बात करने वाला नहीं, कोई हमसे सलाम करने वाला नहीं, हम बाजारों में निकलते कि हमसे बात करने वाला नहीं, कोई सलाम करने वाला नहीं। पहले मुद्दत 40 दिन की थी, बाद में मुद्दत 40 दिन को बढ़ाकर 50 दिन कर दी गई। वो कहते हैं कि एक मरतबा मैं अपने घर की छत पर चढ़ा, देखा मेरे चचेरे भाई अबू कतादा अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु अपने घर की दहलीज पर खड़े हुए, मैं उनके पास गया और उन्हें सलाम करा, उनसे बात करने की कोशिश की। वो कहते हैं अल्लाह की कसम मेरे उनके दरमियान कोई तीसरा और वहाँ पर मौजूद नहीं था, लेकिन उन्होंने मेरे सलाम का जवाब तक नहीं दिया, इसलिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बात करने से मना किया था। काब बिन मालिक कहते हैं कि ये जो हमारे पर हालात बहुत ज़्यादा नागवार गुजर रहे थे, घरों में बैठ कर इनका काम घरों में बैठते और सिर्फ रो रहे थे ये लोग। कहते हैं अभी 50 दिन पूरे नहीं हुए थे, हालांकि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में जाता तो आप वसल्लम मुंह फेर रहे थे, मैं बात करना चाहता तो आप वसल्लम कतरा जाते, मुंह फेर लेते, हमसे बात तक नहीं करते। हमारे ऊपर ज़मीन इतनी कुशादी के बावजूद हमारे ऊपर ज़मीन तंग हो गई थी। फिर असल में जो मैं बात बताना चाह रहा हूँ ये है, आगे फरमाते हैं वामा विशैन अहम मैलिया बिन अनमूद अफला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फरमाते हैं कि इन 50 दिनों में जो सबसे बड़ा मसला मेरे वास्ते था, जो सबसे अहम बात मेरे लिए थी, वो ये थी कि कहीं मेरा इंतकाल ना हो जाए, कहीं मेरे अल्लाह अलैहि वसल्लम मुझसे नाराज़ हैं और वो मेरी जनाजे की नमाज ना पढ़ाएं, सहाबा मेरे जनाजे में शरीक ना हो, मुझे हुस्न खातिमा की फिक्र होने लगी। आए क्या फरमाया, और यमूत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल ना हो जाए, मेरे जीते जी मेरे आंखों के सामने इन दिनों में या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल ना हो जाए,
कि इस हाल में कि नबी मुझसे नाराज़ थे और इस दुनिया से चले गए, मुझसे नाखुश थे और दुनिया चले गए, सहाबा जिंदगी और कभी मुझसे बात ना करें, मुझे उनकी नमाज जनाजा में शरीक होने का मौका ना मिले, मुझे इस बात की फिक्र थी, मुझे हुस्ने खातिमा की फिक्र होने लगी मेरे भाई। ऐसी हुस्ने खातिमा ऐसी फिक्र होनी चाहिए मेरे भाई। कोई उम्र कोई मुद्दत ऐसी नहीं कि हम पहले ही से तय करके बैठ जाएं, फिक्स रहे बैठ जाएं, मेरे 60 साल मेरे 70 साल। जितने बुजुर्ग यहाँ मौजूद हैं, बहुत मुमकिन है उन लोगों से पहले उन लोगों का इंतकाल हो जाए जिनके भी बाल भी पके नहीं हैं, जिनकी भी जवानी है या जिनकी भी शादियां भी नहीं हुई हैं या जो भी बच्चे हैं। किसी भी उम्र से धोखा नहीं खाना चाहिए मेरे भाई, किसी भी उम्र से धोखा नहीं खाना चाहिए। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौत का वक्त किसका, मौत का वक्त कब है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह नहीं बताया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, देखो जब तक तुम्हें मौत नहीं आ जाती मुसलसल तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात करते रहना है, मुसलसल तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात में लगे रहना है। अहले इल्म कुरान हदीस की रुसूख जमा करने का ये बात बताते हैं कि जो लोग टालमटोल करते रहते हैं कि आज निकल तौबा कर लेंगे परसों सुधर जाएंगे, हाँ पहले ये हो जाए पहले वो हो जाए, अभी मेरी जवानी है पहले रिटायर हो जाऊं, हाँ अशैतान सव्वा लहुम व अमला लहुम, शैतान इनके दिलों को बहलाते रहता है कि पहले ये मसला हो जाए पहले ये हो जाए। अहले इल्म कहते हैं कि ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हुस्ने खातिमा नसीब नहीं करता, इसलिए कि ऐसे लोगों को हुस्ने खातिमा की फिक्र नहीं होती, अच्छी मौत की इन लोगों को फिक्र नहीं होती, इनको तो दुनिया की फिक्र होती है, दुनिया कमाने की फिक्र होती है। वो सोचते हैं मैं 60 साल तक मैं 70 साल तक जिंदा रहूंगा, अभी तो मेरी जवानी है, अभी मैं मजे करूंगा, अभी ये करूंगा, और अचानक गफलत की हालत में उसे मौत आ जाती है। सुभान अल्लाह, उसे तौबा की तौफीक तक नहीं मिलती, उसे तौबा मैसर नहीं होती। इसलिए मेरे भाइयों किसी भी उम्र से धोखा ना खाएं, किसी भी उम्र धोखा ना खाएं, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौत का वक्त को किसी को नहीं मालूम कि किसकी मौत कब आएगी, किसी को नहीं मालूम किसकी मौत कब आएगी। जब एक आदमी मर्जुल मौत में होता है, चलने फिरने काबिल नहीं रहता, सकरात की हालत में होता है, जब वो दुआओं के लिए अपने हाथ उठाता है उसकी दुआएं रद्द कर दी जाती हैं, उसके मुंह पर मार दी जाती हैं। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वानफिकु मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत फयकूल रब्बी लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब। एक आदमी जब अपनी मौत को अपनी आंखों से देख लेता है तो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहता है ये अल्लाह मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे, मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे, क्यों, मैं कुछ सदका व खैरात कर दूं, मैं उस सदक मैं कुछ सदका व खैरात कर दूं कि मैं नेकों में से हो जाऊं। रब्बुल आलमीन क्या कहेगा, वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को एक लम्हे के लिए ही मोहलत नहीं देगा। मेरे भाई उससे खातिमा की हमें फिक्र होनी चाहिए। इसी तरह हम देखें एक इंसान अपनी जिंदगी में कोई कितना भी मुत्तकी और परहेजगार क्यों ना हो, हम उसे इस बात की जमानत नहीं दे सकते कि उसका खातिमा ईमान की हालत में होगा। सही बुखारी की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नल अब्द लयअमलु फीमा यरन नास औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक बंदा दुनिया में एक ऐसा अमल करके जाता है कि लोग समझते हैं कि वो जन्नती है, लोग समझते हैं कि वो जन्नती है, लेकिन उसकी तबीयत में खबासत होती है, उसकी तबीयत में शरारत होती है, इखलास नहीं होता, वो लोगों को दिखाने के लिए वो अमल करता है और अपने मौत के करीब कुछ ऐसे अमल कर बैठता है जिसकी वजह से वो जहन्नमी में शुमार हो जाता है, लेकिन लोग क्या समझते हैं वो जन्नती है। और इसी के मुकाबले एक ऐसा आदमी जिसे लोग जहन्नमी समझते हैं, जिसे लोग जहन्नमी समझते हैं, लेकिन शुरू दिन से अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी नीयतों में इखलास रखता है, वो हक की तलाश में रहता है और इस तरह हक उसके पर गालिब आ जाता है और वो जन्नतियों में से जाता है, लेकिन लोग क्या समझते हैं कि वो जहन्नमी है। हजरात गज़वे खैबर के मौके पर कई मुसलमान गुफार के हाथ से कत्ल हुए, उस सहाबा जंग के बाद सहाबा मक्तूलीन का नाम ले लेकर कहने लगे फलां शहीद है फलां शहीद है। एक शख्स का नाम सहाबा ने लिया कि वो फलां भी शहीद है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कल्ला इन्नी रायतुहु फिन्नार, रसूलुल्लाह क्या फरमाया हरगिज़ नहीं मैंने उस जहन्नम में देखा है। माल गनीमत की एक चादर उसने चुरा ली थी जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे जहन्नम में डाल दिया। जरा हम देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद बहुत से लोग मुर्तद हो गए, बहुत से नाम निहाद लोग इस्लाम से फिर गए, दोबारा कुफ्र शिर्क में चले गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जब खलीफा बने सबसे पहला काम उन्होंने यही किया कि उनके खिलाफ जिहाद किया,
और उनमें कई लोग मारे गए और जितने भी लोग मारे गए कुफ की हालत में मारे गए। जब वो जिंदा थे, आज आप जब जिंदा थे तो सहाबा की सफों में रहते थे वो लोग, लेकिन जब उनका इंतकाल हुआ तो कुफ्र के हाथ में उनका इंतकाल हो गया। इसी तरह इब्न जौज़ी रहिमहुल्लाह, पांचवीं सदी हिजरी के बहुत बड़े आलिम दीन, इब्न जौज़ी रहिमहुल्लाह अपनी किताब सैदुल खातिर में लिखते हैं, वो लिखते हैं कि मैं एक शख्स को जानता हूँ जो बड़ा मुत्तकी और परहेजगार था। जब वो मर्जुल मौत में था, बहुत बीमार था, तो मैं उसके पास उसकी याद के लिए गया। जब मैं जब गया तो वो उसकी ज़ुबान से कलीमे वो बोल रहा था, वो अपनी ज़ुबान से बातें बोल रहा था कि मेरे रब ने मुझ पर बहुत जुल्म किया है, वो रब भी हुआ यज़लिमुनी, कि मेरे रब ने मुझ पर बहुत जुल्म किया है, और उसी कलीमात पर उसका इंतकाल हो गया। वो फरमाते हैं कि उसी कलीमात पर उसका इंतकाल हो गया, यानी जिंदगी भर देखने में तो ऐसा लगता है कि बड़ा मुत्तकी बड़ा परहेजगार था, लेकिन जब उसका खातिमा हुआ तो ईमान की हालत उसका खातिमा नहीं हुआ। फिर इसी तरह हजरात कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी जिंदगियां कुफ्र शिर्क में गुजरती हैं, लेकिन जब आखिरत में उनको ईमान नसीब हो जाता है। अहले नबी में वो एक यहूदी लड़का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था, मशहूर वाकया, आप जब वो बीमार हुआ तो आप वसल्लम उसकी याद के लिए वहां पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बीमार पुरसी की और देखा, आप जब ये देखा कि मर्ज बहुत शदीद बीमार है, अब बचने की हालत कम है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की दावत दी उसे। जब दीन की दावत दी तो उस लड़के का बाप वहां पर बैठा हुआ था। वो लड़का अपने बाप को सवालिया नजर देखने लगा कि मैं क्या करूं, तो उसके बाप ने कहा अतीउ अबुल कासिम, अबुल कासिम यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मान लो। उस लड़के ने जैसे ही करीम अपने जुबान से अदा किया, उसी वक्त उसका इंतकाल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से उठते हुए जुमला बोलते वहां से उठे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वायकादनी मिनन्नार, तमाम तारीफें उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जिसने मेरे जरिए इस बच्चे को जहन्नम से बचा लिया। इसी तरह अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक शख्स का वाकया बयान, एक सहाबी का वाकया बयान करते हैं, अमर बिन उकैश नाम है सहाबी का। वो फरमाते हैं कि वो जंगी उहद के दिन ईमान ले आए, जंगी उहद ईमान लाए, और जैसे ईमान लाए मैदान जंग में कूद पड़े और ऐसे जवां मर्दी से लड़े, इतने शदीद बहुत ज़्यादा शदीद ज़ख्म उनके जिस्म पर आ गए, और ज़ख्म इतने शदीद थे जिसकी वजह से उनका इंतकाल हो गया। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं फमाता फदखल जन्ना वमा सल्ला लिल्लाहि सलातन। उन्होंने फरमाया कि अम्र को एक वक्त की नमाज की मोहलत भी नहीं मिली और वो इस्लाम में आए, हाँ, और शहादत उनको नसीब हुई और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें जन्नत का मुस्तहिक बना दिया। हजरात हमारा खातिमा है वो खातिमा बिल खैर होना चाहिए। आप अल्लाह रब्बुल आलमीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमाल के बारे में एक आम सी बात ये बताई कि आमाल का जो दारो मदार है वो उसके खातिमे पर होता है। रब्बुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इन्नमल आमालु बिल खवातीम, कि आमाल का दारो मदार उसके खातिमे पर होता है। खातिमा कैसा होता है? एक बंदा कोई अमल की शुरुआत बड़े जज्बे असर करता है, इखलास के साथ करता है, लेकिन उस अमल के गुजरते गुजरते या तो उसकी मेहनत जवाब दे जाती है या फिर उसमें वो चीज़ बाकी नहीं रहती, हाँ, या अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से महरूम कर दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि दूसरे हदीस में फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को अमल ज़्यादा पसंद है जो अमल बंदा लगातार करे, अगर वो अमल थोड़ा सा ही क्यों ना हो। अहब्बुल आमाल इलल्लाह अद्वमुहा व इन क़ल, एक आदमी उस एक अमल को लगातार करे, चाहे अमल छोटा ही क्यों ना हो, लेकिन उस अमल को आदमी लगातार करता रहे। हजरात यहाँ पर हम एक बात अच्छी तरह याद रख लें, जो हुस्ने खातिमा या अच्छी मौत है ये सिर्फ अहले ईमान को नसीब होने वाली है। रब्बुल आलमीन ने फरमाया युसब्बितु अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिल क़ौलि अस्साबित फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, ईमान वालों को तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पक्की बात के साथ मजबूत रखता है, साबित कदम रखता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। आखिरत में कब्र के सवालात उसके आसान कर दिए जाएंगे। और ये बात याद रहे, ईमान वालों से मुराद हम जैसे ईमान वाले नहीं हैं जिनकी इबादतें मौसमों की तरह बदलती रहती हैं। रमज़ान का महीना आता है तो हमारी इबादतें वापस आ जाती हैं, और रमज़ान का महीना जाते ही हमारी इबादतें दोबारा चल जाती हैं।
ईमान वाले तो वो लोग हैं कि जिनकी सुबह शाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी में गुजरती है, जिनकी नमाजों में पाबंदगी पाबंदी, कुरान मजीद की तिलावत, वालिदैन की इताअत फरमाबरदारी, सिला रहमी, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक के साथ साथ बंदों के हुकूक को अदा करना, ये सब उनकी ज़िंदगी का मामूल होता है। और जब रमज़ान मुबारक का महीना आता है तो नेकियों के काम में और ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस फरमाया कि हुस्न खातिमा अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स से भी ये नसीब करता है जिस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का इनाम होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस बंदे से राज़ी हो जाता है, प्यार अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस बंदे से राज़ी हो जाता है, जिस बंदे से खुश हो जाता है, उसे कुछ अदा नवाजना चाहता है, तो युवाफ़िकुहु लिअमलिन सालिह क़ब्ल मौत थुम्मा यक़बिज़ु, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को मौत से पहले नेक अमल की तौफीक देता है और फिर उसी अमल पर उस बंदे का खात्मा नसीब कर देता है। अल्लाह अकबर। हज़रात, हमेशा हमें सुए खातिमा से अल्लाह रब्बुल आलमीन की पना चाहना चाहिए, इसलिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस फरमाया कि एक आदमी का इंतकाल जिस तरह होगा उसी तरह अल्लाह कल क़यामत में उठाया जाएगा। रब्बुल आलमीन फरमाया अबअसु कुल्लु अब्दिन अला मा मात, यानी एक बंदे का जिस तरह इंतकाल होगा, जिस तरह उसका खातिमा होगा, इस हालत में खातिमा होगा, उसी तरह उस बंदे को उठाया जाएगा। अगर बंदे का अच्छा खातिमा हुआ है, उसने खातिमा हुआ है, तो उसे भी उसी तरह उठाया जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस फरमाया कि देखो, अगर एक हाजी है और हज की हालत में उसका इंतकाल हो गया है, पहले मैंने उसके बारे में फरमाया कि देखो, उसे बेर और पानी और बेर के पत्तों के जरिए उसे गुस्ल दिया जाए, उसके अहराम कफन की जगह उसके अहराम उसे पहना दिए जाएं, और उसका सर और उसका चेहरा खुला रखा जाए, उसका चेहरा और उसका सर खुला रखा जाए जिस तरह वो अहराम की हालत में था, इसलिए कल क़यामत के दिन वो तलबिया कहता हुआ उठे कब्र से। हज़रत, खुलासा कलाम यही है कि हमें उसने खातिमा की फ़िक्र होनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर शख्स के हक में मौत लिख रखी है, हम सब मानते हैं, ऐसा हम जानते हैं, लेकिन किसकी मौत का वक्त कब है ये किसी को नहीं मालूम, अल्लाह ना करे गफलत की हालत में हमारी मौत आ जाए, नाफरमानी की हालत में हमारी मौत आ जाए और सूए खातिमा हो जाए। इसलिए हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो बयान फरमाया वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, कि तुम मौत आने तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुसलसल इबादत करते रहो, इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में अपनाना है मेरे भाई। इसी तरह एक इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी का डर होना चाहिए। मैं ऐसा काम करूं, मैं लोगों के जब बीच में हूं, लोगों के दरमियान हूं, तो मैं बहुत नेक बनकर रह रहा हूं, लेकिन मेरी तन्हाइयां गुनाहों से भरी पड़ी हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। जब हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी का डर हमारे दिलों में होगा, तब नेक कामों में हम आगे रहेंगे, हमसे गुनाह कम होंगे। इसी तरह मौत को कसरत से याद करना, कसरत से आदमी मौत को याद करे, कसरत से मौत को याद करे। अगर आदमी कसरत से जब मौत को याद करेगा तो गुनाहों से बचा रहेगा, ज़्यादा उसका वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी उसको खुशनुदी को हासिल करने में लगेगा। उसका एक ज़र ये भी है कि आदमी कब्रिस्तान की ज़्यारत करे, कब्रिस्तान की ज़्यारत करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम को कहने और सुनने से अमल की तौफीक दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हुस्न खातिमा नसीब फरमाए। जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर रखे, और जब हमारा खातिमा हो तो खात्मा बिल खैर हो। वाखिरु दवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।